is a you know session, a webinar we can say, and our resource person today is Mr. Sumit Gupta. He is a very eminent speaker, a very resourceful person. So all of the students and faculties will able to get a you know very good learning. He is actually a NIT alumnus and director from Geekstar. So let me introduce about the Om Sterling Global University as we are hosting the webinar. That our university, Om Sterling Global University, you know, is dedicated to achieve its vision, mission, and objectives through academic excellence in all areas of knowledge and skills. University is spread over 30 acres of fully developed institutional land with a lush green campus, modern infrastructure, and excellent academic atmosphere, inspired by its vision and mission. And the campus has been designed and developed with a great sense of aesthetic to provide the eco-friendly environment as well. The university is running various courses starting from engineering, architect, social science, hospitality, all the 14 courses with the, you know, in addition the research courses and doctorate programs as well. Our promoters are, they are the Chancellor and Pro-Chancellor Ma'am Dr. Puneet Goyal and Dr. Poonam Goyal, a very charismatic personality and giving their you know motivation time to time in each and every aspects of our programs and the other things. Now I you know welcome all of you and I request and welcome our Pro Vice Chancellor Professor Dr. Ajay Poddar ji for his keynote address. Over to you, Dr. Ajay. Thank you, Dr. Shobhna. Wonderful that a lot of people are out here today for this event. Yes, the event what we are doing today is a buzzword in the country, the startup. The startup actually have started, I think, 3 years before when our Prime Minister has brought this word to the people of India and everyone to start something so that it can be the people should become a job provider instead of jobs. So in that way, the startup has been started and many startups have become a huge organization nowadays. That means that the startup can be successful and it can be done in a good way, it can be always go for a very, very successful manner. As for the theme of this webinar today, it is all in mind. Problems are just imagination, not real. It actually fit with this startup industry, where we feel that there are a lot of problems comes. But these problems, if you will have the certain kind of your attitude towards the business or towards the services to be or to the society, you will always be over those problems and difficulties. Whether those problems is in finance, whether those problems is understanding of the legal or laws, or whether it's about the marketing, promotional, मेरे पास ही रखे तो मैं आपको सवाल हूँ। मिस्टर तनुज, प्लीज मैं पुट योर माइक ऑफ। हाँ, ठीक है, मेरे पास है डीएच के नाम से कटा था, इसलिए मैंने आपको दे दिया लास्ट। मिस्टर तनुज शर्मा। हाँ, सो ही दिया उन्होंने। मिस्टर तनुज शर्मा, आप अपना म्यूट कीजिए स्पीकर। आरटीपीसीआर तो क्यों होता है ना? एडमिनिस्ट्रेटर उनको डिलीट कर दीजिए। The IT person, can you please, you know? Yeah. Okay. So he has muted his. So we were talking about the difficulties and challenges what the startup can feel in the starting the beginning. So I was talking about those maybe the finance area, the marketing area, the competitor, the understanding of the legals and laws of the country, and also the manpower arrangement. So all those things are definitely, as all other businessmen has to feel,
the startup entrepreneur also have to deal with those problems and difficulties. But as the team said that it is all in your mind, but you can always overcome with them. So you need to be very, very conscious about the environment of what the businesses or a startup you are doing. My suggestion is that you should go, before starting any startup, you should go for a study of the market, at least for 3 to 6 months, understand the environment, get the knowledge and education about all those things, and then you can enter into this startup model, so that you can be aware that what will be the next 2 to 3 years scenario will be for your startup. So with that, definitely we have Mr. Sumit for today's discussion, and he will be talking much in that area. I am only making a tempo for this webinar, and as others are added in this group, I am also looking to listen to him and understanding that what actually an entrepreneur has to do with a startup. So formally, most welcome to you, Mrs. Sumit, for this webinar, and over to you, Dr. Sumit. Thank you, Dr. Ajay. It's it's a really good insight have been given by you related to the business challenges and opportunities as well in this related to startup. I can add it one more thing, that business struggles and challenges in the 21st century, access to the capital, that there is a great emphasis on capital when starting a new venture or a business or to become an entrepreneur. Access to the market, without any customers, you have no business. The right staff, the right market, the location should be, the better, for to face you and to overcome the challenges on 21st of century. And the biggest challenges faced by the entrepreneur in the 21st century is lack of support. That is one of the greatest challenges to business success, that entrepreneurs are built differently. Many times we expect family and friends to understand our drive. Yet while others might be critical in the beginning, and one must, stay focused on building the venture, the particular venture or a business. So in respect to that, I just, welcome our eminent speaker, Mr. Sumit Gupta, NIT alumnus and director from Geekster. Over to you, Mr. Gupta, and thank you. थैंक यू सो मच सोपना मैम. थैंक यू सर अजय सर. आप लोगों ने बहुत अच्छे से डिटेल में बहुत सारी चीज़ें एलोवेट कर दी बिफोर स्टार्टिंग सेशन. स्टार्टअप क्या होता है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज होती है. तो बिफोर गोइंग द स्टार्टअप को डिस्कस करने से पहले, मैं काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी कनेक्टेड हमारे साथ, मैम ने प्रोफाइल बताई थी. आई एम ऑलरेडी वर्किंग इन एजुकेशन लास्ट 13 ईयर्स एज एडटेक डायरेक्टर. आई एम NIT एलुमनस और मैंने काफ़ी सारे वेंचर्स पर अपने साथ काम किया लास्ट 3 ईयर्स. आप सिनारियो देखोगे इंडिया का तो बहुत कुछ चेंज हुआ है. 2013-14 में हम लोग फंडिंग की बात करते थे, बहुत कम फंडिंग आती थी, बहुत कम स्टार्टअप्स होते थे. बट लास्ट 3-4 ईयर्स में जो इंडिया में चेंजेज आए उनका डिटेल डिस्कशन करेंगे. बिफोर दैट आई एम जस्ट स्टार्टिंग शेयरिंग माय प्रेजेंटेशंस. जस्ट अ सेकंड ओनली. गिव मी परमिशंस फॉर शेयरिंग स्क्रीन. What happened, sir? Is it okay? Everything? Screen share में problem आ रही है, मुझे permission की need होगी. If you see here, the arrow is there to present now. First of all, you have to open it. Open it on your desktop. It's okay, but it's just permissions नहीं मिल रही यहाँ से. I'm just opening there. Permission is already there. Yeah, IT person, can you please see क्या दिक्कत आ रही है? Just see. Anyone here is IT person? Just call from someone else from IT. Mr. Subhash, Mr. Lalit, please sit. Jay, just come in my cabin. I have some problem in sharing screen. Yeah. Cabin, Nana, sir.
मैम जस्ट अ सेकंड, आई कॉल माई टेक्निकल पर्सन, मेरे एंड से शायद दिक्कत नहीं आ रही है, शेयरिंग में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, वहाँ से परमिशन नहीं मिल रही है। मैं कह रही हूँ कि इन लोग ये कह रहे हैं जो स्पीकर हैं इनको शेयर करनी है अपनी पीपीटी, पर वो कह रहे हैं वहाँ से एडमिट नहीं हो रहा है। वो हमारे यहाँ से तो चल रहा है, यहाँ पर तो ठीक है क्योंकि हमेशा ही हम करते हैं, यहाँ से तो एडमिट किया हुआ है हमने। आप ना वहाँ से बोल सकते हो कि सर आई एम फ्रॉम आईटी पर्सन ऑफ फोर्स जो, आप अपने वहाँ पर देखिए, वहाँ से बोल दीजिए, उनको थोड़ा रिलैक्स होगा, नहीं तो हमें टेंशन नहीं होगा। हाँ बोल दीजिए, आई एम आईटी पर्सन, इतना बोल देना आपको ये करना है, हिंदी में बोलो इंग्लिश में बोलो जैसे मुझे। आपके एंड से मैं परमिशन का इशू है, मेरा मैकबुक है मेरे पास, ये परमिशन अलाउ नहीं कर रहा है। एक्चुअली द आईटी ऑलरेडी हैव चेक्ड इट अप, एनीवन इन योर टीम फ्रॉम आईटी डिपार्टमेंट जो भी, या या द आईटी ऑलरेडी हैव चेक्ड इट अप एंड ही इज जस्ट इंटरेक्टिंग विद यू राइट अवे बिकॉज़ दे आर टेलिंग दैट इट इज फ्रॉम योर साइड। इफ यू कैन काइंडली चेक इट अप, ही इज आल्सो यू नो ही ऑलरेडी चेक्ड इट। मिस्टर ललित आप सुमित जी को बता दीजिए, मिस्टर ललित फ्रॉम आईटी, सुमित जी को बता दीजिए आप। ललित सर आर यू हियर? हेलो सुमित सर। यस सर, सुमित सर। Yeah, please, you know, he is listening. Just tell him. Lalit sir, I have two options. You have entire screen and window and tab. I click on the entire screen, but there is no sharing option. Permission wanted is there from your side. Sumit sir. Yeah. Lalit sir, bataiye, I am listening. And do me one thing, give me 1 minute, I open another system or I start presentation on that system also. Give me 1 minute. Lalit sir, are you listening me? Sumit sir. Mr. Lalit, aap aage bataiye unko, he is listening. Aap aage bataiye kya kehna cha rahe hain. Ma'am, Sumit sir ki awaaz nahi hai mere paas mein. Sir, awaaz nahi aa rahi meri. Am I audible sir? सुमित सर, आप स्क्रीन को शेयर करना चाह रहे हैं ना? हाँ। तो आप एक यहाँ से आपके नीचे ना कुछ आइकॉन्स है स्क्रीन के नीचे नीचे, और पांचवा आइकॉन है लेफ्ट साइड से, फिफ्थ आइकॉन। सर आई हैव द मैकबुक एप्पल और प्रेजेंट न्यू, तीन ऑप्शंस आ रहे हैं। प्रेजेंट न्यू पे क्लिक करके आप ए विंडो पे क्लिक कर दीजिए। सर मैं वही कह रहा हूँ, मेरे पास मैकबुक है, उसमें प्रेजेंट वाला मुझे पता है, स्क्रीन शेयर भी मुझे पता है, नो बट एंटायर स्क्रीन जैसे मैं शेयर कर रहा हूँ उसमें परमिशन मांग रहे हैं, जो एंटायर स्क्रीन जैसे मैं शेयर करता हूँ उसमें नीड टू परमिशन। शेयर का ऑप्शन नहीं आ रहा उसमें मेरे पास। जस्ट गिव मी 1 मिनट, अगर मैक की वजह से इशू आ रहा है या वहाँ की वजह से आई डोंट नो, मुझे 1 मिनट दीजिए, मैं दूसरे सिस्टम पे ऑन कर रहा हूँ। मैम शोभना मैम, ओके okay, no issue, you can take one minute please. Yeah.
जनरल स्टेट में वो कह रहे हैं कि मेरे को जो स्पीकर है वो कह रहे हैं कि मेरी शेयर नहीं होगी, वो परमिशन मांग रहा है आपके यहाँ से और मेरी स्क्रीन शेयर नहीं होगी। यहाँ ललित सुभाष आप उसी में ज्वाइन होकर उसको बता सकते हैं, इसी में ही मीटिंग में ज्वाइन होकर बता के वापस जा सकते हैं। ज्वाइन होकर उनको बता दो स्पीकर, वो ये बता रहे हैं कि मेरे से शेयर नहीं होगी, वो परमिशन मांग रहे हैं आपकी तरफ से, ऐसे बता रहे हैं। हाँ ऐसा तो हम आए दिन कराते रहते हैं, आप थोड़ा सा ज्वाइन करके उनको बता दो, एक ही बात है, हेल्प मिलनी चाहिए उनको, कोई भी बता दे। स्क्रीन की डायरेक्ट शेयरिंग करें ना, प्रेजेंट नाउ में जाके एंटायर स्क्रीन में जाके, ठीक है। मिस्टर सुमित आप प्रेजेंट नाउ जो एरो आपको बॉटम में दिख रहा है उसमें एंटायर स्क्रीन में चले जाइए और उससे पहले अपने डेस्कटॉप पे आप ओपन कर लीजिए अपनी फाइल। सॉरी गाइज ड्यू टू इंटरप्शन आई डोंट नो टेक्निकल क्या इशू हुआ, हम लोग सेशन कंटिन्यू कर रहे हैं विद इन सेकंड दूसरे सिस्टम में पीपीटी ऑन हो रही है। प्लीज कंटिन्यू द सेशन प्लीज। या हम सेशन कंटिन्यू करते हैं विद इन सेकंड्स में पीपीटी ऑन हो रही है सिस्टम में, मैं शेयर नहीं कर पा रहा था तो मैं वही डिस्कशन कर रहा था जो टॉप में उन्होंने बताया कि स्टार्टअप का कल्चर कैसे चेंज हो रहा है। तो हम 13-14 में बात करते थे स्टार्टअप्स की बात ही नहीं होती थी, प्रॉब्लम्स बहुत होती थी, सीरियसली नहीं रहता था, पर लास्ट टू इयर्स में जो इंडिया में आफ्टर कोविड चेंज आया स्टार्टअप में, तो स्टार्टअप की जर्नी चेंज हुई, यूनिकॉर्न्स जानते नहीं थे बट आज हिंदी के न्यूज़पेपर से लेके बाहर के न्यूज़पेपर तक यूनिकॉर्न्स की बात कर रहे हैं। एवरीवन टॉकिंग अबाउट द यूनिकॉर्न्स, कैसे फंडिंग आ रही है, कैसे एंजल फंडिंग्स आ रही है, कहाँ से इन्वेस्टर आ रहे हैं, तो सारी चीजें हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं, क्या क्या प्रोसेस हो सकते हैं, बीइंग ए स्टूडेंट क्या आइडिया हो सकता है, क्या चीजें हो सकती है, क्या पॉसिबिलिटीज है, वो सारा डिस्कस करेंगे हम लोग। Just a second, my PPT is going on right now. PPT visible है? Yeah, it's we can able to see. Problem में PPT? Yeah, yes. Sorry to again sorry to interrupt you. बार बार आपको interrupt हो रहा है, but we started it. So before going any session, big hello to all wonderful students of engineering or MBA graduates. जितने भी students बैठे हैं, जितने भी teachers बैठे हैं, उनको मेरा नमस्कार, सत श्री अकाल। Next slide.
स्लाइड्स इशू हो रहे हैं। स्लाइड नहीं हो रही है, या इट्स विजिबल सर? तो कहानी क्या है, कहानी स्टार्ट करने से पहले कहानी बताता हूँ कि बिफोर गोइंग टू आइस ब्रेक की क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, स्टार्टअप में क्या चैलेंजेस आ सकते हैं। मैंने अपने लाइफ में 13 साल के एक्सपीरियंस में शोभना मैम और ऑल डियर टीचर्स जो एक्सपीरियंस किया जिंदगी में, हम लोग पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ और स्टूडेंट लाइफ में प्रेशर एक वर्ड यूज होता है। तो 13 साल में मैंने प्रेशर को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है, तीन कैटेगरीज में ईजाद किया है। फर्स्ट टाइप ऑफ प्रेशर जो बच्चा स्टूडेंट लाइफ में लेता है इज द पेरेंटल प्रेशर। किसी का स्क्रीन अगर देखेंगे आप तो पेरेंटल प्रेशर, एक पेरेंट्स किसी के गलत नहीं होते, किसी के सही होते हैं, किसी के गलत नहीं होते, सबके सही होते हैं पेरेंट्स, ये गलत फहमती है। बट बचपन से हमें दिखाया जाता है कि साइंस ले लेंगे तो इंजीनियरिंग बन जाएंगे, और साइंस नहीं ली तो कुछ और यूपीएससी में चले जाएंगे, बायोलॉजी ले ली तो मेडिकल में चले जाएंगे। दो तीन कैरियर ऑप्शंस की बात होती है, वो सराउंडिंग से सुनते हैं, सराउंडिंग इफेक्ट होते हैं, तो ये प्रेशर बचपन से मिल रहा होता है। एक बहुत जनरली आजकल स्टूडेंट्स भी महसूस कर रहे हैं, हम लोग भी कर रहे हैं इस तरह का प्रेशर, पीयर प्रेशर, इट्स अ सोशल मीडिया प्रेशर, इफेक्टिव सराउंडिंग्स, नो वन नोज द बिलियनियर्स, यूनिकॉर्न्स। बट आज इतना लिंक्डइन से लेके सोशल मीडिया इतना ज्यादा एक्टिव हो चुका है, हर जगह आपके ये प्रेशर क्रिएट हो चुका है। पहले नहीं जानते थे कि हमारे कोई रिलेटिव या हमारा कोई साथ का फैकल्टी कहीं अच्छी जॉब पर प्लेस हो गया, बट आज आपको इवनिंग अपडेट है सोशल मीडिया के थ्रू, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर इतने एक्टिव हो चुके हैं कि आपका स्पेक्ट्रम क्रिएट हो जाएगा, जाने में आप चाहो या न चाहो वो प्रेशर क्रिएट हो जाता है। आपके पास इन्फॉर्मेशन आती है कि मेरा हो गया, मेरे किसी रिलेटिव का प्लेसमेंट हो गया, नहीं प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। थर्ड टाइप ऑफ प्रेशर की मैं अगर बात करूं, इट्स अ पर्सनल प्रेशर। जनरली ये पर्सनल प्रेशर हम लोग कब फील करते हैं, इट्स अ टाइम ऑफ एग्जाम टाइम। अगर आप लोगों का इंजीनियरिंग वाले बच्चे हैं या एमबीए वाले बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, एग्जाम से एक रात पहले जो हमारी कंडीशंस होती है, अगर आपको इमेज दिख पा रही है तो इसी तरह का प्रेशर फील होता है। विजिबल आपको इमेज ये वाली? यस यस इट्स विजिबल सर, आप रिप्लाई भी कर सकते हैं, इट्स विजिबल, प्लीज कंटिन्यू। ये वाला फीलिंग होता है एग्जाम से एक रात पहले वाला, आपका कल इंटरव्यू है, कल टीचर इंटरव्यू है, एसेंशियल इंटरव्यू है, किसी का प्रोफेशनल इंटरव्यू है, कोई वो टीचर है तो उसने प्लानिंग किया, आपने अच्छे पर्सनल प्रेशर बाय डिफॉल्ट क्रिएट हो रहा है, लेकिन हम लोग प्रिपेयर ही नहीं था मेंटली। उस समय हमारी एनर्जी का लेवल बिल्कुल अलग होता है, एग्जाम वाली एक रात जब इंजीनियरिंग वाले बच्चे होते हैं, एमबीए वाले बच्चे होते हैं, एक रात पहले जो पढ़ रहे होते हैं तो माइंड के सारे इंटरनल अलग मोड पर खड़े होते हैं, अलग अलग डायरेक्शन में काम कर रहे होते हैं। बीइंग एनआईटीयर, आई जस्ट गिव एग्जांपल, व्हेन आई वाज इन एनआईटी में था तो एक स्टूडेंट था हमारे साथ में ग्रुप में, व्हाट ही इज डूइंग, ही इज फ्रॉम मैकेनिक इंजीनियरिंग ब्रांच, मैकेनिक इंजीनियरिंग कर रहा था, एक इलेक्ट्रिक सब्जेक्ट होता था, इलेक्ट्रिक सब्जेक्ट मतलब कोई भी एक सब्जेक्ट चूज कर लो उसके मार्क्स ऐड होते हैं, उसको वो कॉलेज आता नहीं था, उसको बताया गया कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग सब्जेक्ट ये सेमेस्टर का पार्ट है। मैंने बुक ले ली, पढ़ना शुरू किया, रात को 12 बजे तक कंप्लीटेड 3 चैप्टर्स, 3 चैप्टर निपटा चुका था, वो फिनिश कर चुका था। यू नो द प्रेशर ऑफ द दैट टाइम पर्सनल प्रेशर, मतलब उस रात को सारे आपके एंटीना खड़े होते हैं, यहाँ से भी धुआं निकल रहा होता है, वहां से भी धुआं निकल रहा होता है, यू कैन डू एनीथिंग व्हाट एवर लाइक। ये प्रेशर आप जनरली नॉर्मल लाइफ में फील करोगे उसके 10-15 times एक्स्ट्रा होता है वाली रात आपके लिए। इसका 0.1% भी आपने रूटीन लाइफ में या रूटीन कल्चर में ले लिया तो जिंदगी में बहुत बड़े चेंजेस आ सकते हैं। थोड़ा सा महसूस कर लिया राइट टाइम पर, बीइंग ए फाइनल ईयर और बच्चा अगर फाइनल ईयर से थोड़ा सा पहले एक्टिव हो जाए कि मुझे स्टार्टअप में जाना है, मुझे अपने आईटी जॉब्स के लिए जाना है, मुझे किसी और कल्चर के लिए, डिसाइडेड यार। सुमित जी, आपकी प्रेजेंटेशन विजिबल नहीं है, सिर्फ स्क्रीन आपकी विजिबल हो रही है, आप विजिबल हो रहे हैं, नॉट प्रेजेंटेशन। आप उसको प्रेजेंट कीजिए, प्रेजेंट नाउ फुल स्क्रीन। जस्ट अ सेकंड मैम, विजिबल मैम? या इट्स विजिबल। Next, next.
दिस इज द इमेज हम फर्स्ट इंप्रेशन की बात कर रहा था मैं एग्जाम की एक रात से पहले इंटरव्यू की एक रात से पहले किसी की मैरिज की टेंशन है ये पर्सनल प्रेशर का आप 0.1% अपनी जिंदगी में लिटरली मैं कह रहा हूं सक्सेस आपके हाथ में होगी 100% होगी कोई रीजन नहीं होता सक्सेस नहीं लेने के लिए एफर्ट्स लगातार लगते हुए किसी डायरेक्शन में लगे हुए तो कुछ ना कुछ आउटपुट मिलता है आपको और इस फीलिंग के साथ अगर नहीं जाओगे तो कुछ ही पॉसिबिलिटीज है नेक्स्ट ऑप्शंस के अवेलेबिलिटीज होती है देयर आर लॉट ऑफ ऑप्शंस हायर स्टडीज का प्रेशर हो सकता है स्टूडेंट की लाइफ में मैं गवर्नमेंट सेक्टर के लिए जाऊँ मैं प्राइवेट सेक्टर के लिए जाऊँ मैं स्टार्टअप शुरू कर लूँ अपना MBA के लिए जाऊँ मैं कोई प्रोफेशनल कोर्स कर लूँ मैं देयर आर लॉट ऑफ कंफ्यूजन गोइंग इन योर माइंड दिमाग में बहुत सारी चीजें चल रही होती है कि मैं ये कर लूँ ऐसी पल्स आपके दिमाग में रेगुलरली चल रही होगी देयर लॉट ऑफ सराउंडिंग पीपल आपके आसपास बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बताते हैं कि वो हायर स्टडी बट कोई आपको जजमेंटल नहीं दे सकता जब तक आप नहीं चाहोगे वो प्रेशर आपको लेना पड़ेगा कि मेरे लिए राइट क्या है रॉन्ग क्या है कुछ पैरामीटर्स होते हैं कुछ डायरेक्शन होते हैं काउंसलर भी आपको कुछ बताते हैं स्टार्टअप बताने से पहले भी आपको पता होना चाहिए कि मेरा मार्केट एनालिसिस क्या है मैं किस डेप्थ में हूँ वो डिटेल आपको पता होनी चाहिए उससे पहले आप नहीं कर सकते प्रेस देयर इज नो पॉसिबिलिटी फॉर दिस नेक्स्ट एक बहुत अच्छा मैसेज है मतलब पढ़ सकते हैं अच्छा मैं क्विज करता हूँ सब अपने माइक ऑन रखिए जो बता सके ना मुझे यस फर्स्ट नेम कौन है कुछ इमेज से याद आ रहा होगा आपको चैट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं आप लोग ठीक ठाक नाम इंडिया में लोग जानते हैं इनको रेज योर हैंड्स या पुट योर मैसेज इन चैट बॉक्स अनम्यूट करके बता सकते हैं फर्स्ट वन सेकेंड वन Anyone can write on the chat box कि कौन है ये लोग Guess who are the personalities? I think Sumit ji, you can please brief. No one is there. कोई नहीं बता रहा भाई. बताओ कुछ तो guess करो. थोड़ा interactive बनेगा session. First में मैं बताता हूँ. आशीष हेम रजनानी बुक माई शो के फाउंडर हैं और मुंबई किसी नॉर्मल कॉलेज से इन्होंने डिग्री करी थी बीकॉम किया था मिट्टी भाई से और वहीं से एमबीए थे 3000 करोड़ तब तक इनकी वैल्यूएशन है इट्स नॉट आईआईटी नॉर नॉट एनआईटी सेकंड वन शशांक एनडी प्रॉक्टर टेक्नोलॉजीज के फाउंडर हैं इनकी कंपनी की वैल्यूएशन 9000 करोड़ है बट वैल्यूएशन ऑफ 700 करोड़ के शेयर्स हैं इनके पास एनआईटी सूरतगल से बीटेक है थर्ड वन एनी गेसेस राहुल शर्मा माइक्रोमैक्स के फाउंडर 22,000 करोड़ का रेवेन्यू इनकी कंपनी का यू कैन कैलकुलेट हिज वैल्यूएशंस एवरी ईयर रेवेन्यू ये भी किसी नागपुर के प्राइवेट कॉलेज इंजीनियर थे इनको तो सब जानते होंगे यार ये फोर्थ वन कुछ तो बता दीजिए यार बहुत रूम बुक करते हैं इनके नाम से या टेक्नोलॉजी हैक नेम है ओए के फाउंडर राइट रितेश अग्रवाल 12th के बाद इन्होंने पढ़ाई छोड़ दी थी स्टडी छोड़ दी थी अपने 12th के बाद ही इज डूइंग हिज वर्क और आज इनकी वैल्यूएशन 9 बिलियन के आसपास थे 21 में इट्स ऑलमोस्ट 1 बिलियन में अगर मैं कैलकुलेट करूं अगर डॉलर 75,000 के हो 7,500 करोड़ 7,500 से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ उसको कितने करोड़ की वैल्यूएशन है इनकी 12 के बाद छोड़ दी थी नेक्स्ट वन कुणाल शाह अभी बहुत चल रहे हैं इनका स्टार्टअप में नाम एंजल इन्वेस्टर्स है क्राइड के फाउंडर हैं ही इज अ क्राइड फाउंडर बीए पास आउट और नरसिंह मंजू ड्रॉप आउट अगर इंजीनियरिंग नहीं करी इन्होंने ग्रेजुएशन के बाद छोड़ दिया था नरसिंह मंजू ड्रॉप आउट कर दिया था इज नॉट आईआईटी लास्ट वन बता दो उनको यार बहुत यूज करते हो पेमेंट के लिए इनको हर किसी के मोबाइल में इंस्टॉल इनका ऐप पेटीएम के फाउंडर या नाम क्या है विशाल जी विशाल नाम क्या है इनका पेटीएम के फाउंडर का नाम क्या सर विजय शेखर शर्मा राइट राइट विजय शेखर शर्मा दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पास आउट है तो आप स्टोरी को लिंक कर पा रहे हो स्टोरी को आप लिंक कर पा रहे हो नन ऑफ देम आर आईआईटीएन बट दे आर ऑल एंटरप्रेनर्स
राइट थिंग। मैं और बहुत सारे नाम बता सकता हूँ आपको ऐसे कि जरूरी नहीं सक्सेस के लिए आईआईटी में जाए। हम जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं बेस्ट यूनिवर्सिटी है इंडिया की, आपको जस्ट इमेजिन करना है कि मैं अपने फोकस करूँ, अपने सराउंडिंग देखूँ और अपने टारगेट पर काम करूँ। इट डजंट मैटर कि हम आईआईटी एन एनआईटी एन मैं एनआईटी से पास आउट हूँ, मेरे को स्पेशल लग रहा है क्या? डू यू थिंक एनीथिंग स्पेशल इन माय माइंड? मैं भी नॉर्मल पढ़ता हूँ, कुछ सोचता रहता हूँ, करता रहता हूँ। स्टार्टअप भी यही कल्चर है, मैं बता भी दूंगा, स्टार्टअप ओपन आसानी से नहीं होता। जस्ट इज इमेजिनेशन कि मुझे टारगेट्स, गोल्स, मार्केट एनालिसिस, बहुत सारे पॉइंट्स पे काम करना होता है। बट एजेंडा इस स्लाइड को बताने का लिखा था कि ट्यूटर के फाउंडर की तरह सारे आईआईटीएस नहीं होते भाई। सब लोग कोई 12th से पढ़ के शुरू कर चुका, किसी ने बीए के पास काम शुरू कर दिया। इट्स डेडिकेशन, जो टारगेट गोल सेट्स, मार्केट रिसर्च सेट्स, मुझे क्या प्लान करना है, सब चीजें प्लान के साथ होती है। बट हार्ड वर्क नेवर रिप्लेस, यार सबको लगता है कि स्मार्ट वर्क इम्पोर्टेंट है, आई एग्री, बट आपका डेडिकेशन ऑल्सो इम्पोर्टेंट कि आप किस डायरेक्शन में, किस लेवल पर काम शुरू कर रहे हो और किस प्रॉब्लम को आप हाईलाइट कर रहे हो। सोल्यूशंस इज इम्पोर्टेंट, प्रॉब्लम तो बहुत सी इंडिया में। स्टार्टअप क्या होता है एग्जैक्टली? स्टार्टअप, आप लोग स्टार्टअप की हम बात कर रहे थे, स्टार्टअप कुछ नहीं होता, बहुत डिटेल गूगल पर आप सर्च करोगे तो बहुत सारी डेफिनेशन मिल जाएगी। बट बेसिकली मेरे हिसाब से स्टार्टअप एक आइडिया होता है जिसकी आप प्लानिंग करते हो, बहुत बेसिक बता रहा हूँ। स्टार्टअप एक आइडिया होता है, आप चार्ट को समझना, बहुत बेसिक डेफिनेशन है। एज ए स्टूडेंट, एज ए कोई भी डे पर स्टार्ट करते हो बिफोर टेकिंग सीट फंडिंग, इट्स एक आइडिया जो दिमाग में चलता है लाइट की तरह, बल्ब की तरह। फिर उसकी प्लानिंग्स होती है, प्लानिंग्स में सारा फ्लो चार्ट, सारा डिजाइन होता है कि ये हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी, इफ यस इफ नो इफ दिस पॉसिबिलिटीज, देन स्ट्रेटेजी प्लानिंग होती है। स्ट्रेटेजी प्लानिंग कैसे करेगी, ये पॉसिबिलिटी, ये टीम चाहिए, इसकी स्ट्रेटेजी ये होगी, ये चीजें प्लान होगी। देन आफ्टर द मार्केटिंग रिसर्च, जो मैं मार्केट कर रहा था, मार्केटिंग में कहाँ मार्केटिंग कर सकते हैं, हम लोग ऑफलाइन जा सकते हैं, ऑनलाइन जा सकते हैं, डिजिटल मीडिया के थ्रू जा सकते हैं, देन लॉट ऑफ मार्केटिंग टूल्स आर अवेलेबिलिटी। वो आपको डिसाइड करना इनिशियल लेवल पर। आई एम नॉट आस्किंग कि आपने पूरा पैन इंडिया वर्ल्ड लेवल का प्लान बना ली। डे फर्स्ट जो आपके साथ होता है ना, जब आप शुरू कर रहे लॉन्चिंग ऑफ कंपनी, तो ये डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। मार्केटिंग के बाद देन यू फाइनेंस, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, जहाँ स्टार्टअप फेल होते हैं। फाइनेंशियल इनिशियली आपके फ्रेंड्स होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, कुछ की सेविंग्स होती है। बिफोर टेकिंग द आइडिया ऑन प्लेटफॉर्म, बिफोर गोइंग टू इन्वेस्टर्स, आपके पास ये फाइनेंस प्लानिंग होनी चाहिए कि मेरा बजट एक रूम से शुरू करूँगा, मैं एक रूम का सेटअप शुरू करूँगा, दो लोग हम फ्रेंड्स हैं, वी वॉन्ट टू स्टार्ट। बेसिक सिस्टम 3 months का बेसिक एक्सपेंसेस, वो 10,000 से लेकर 10 crore तक हो सकते हैं, डिपेंड्स ऑन योर आइडिया। ये सारी चीज अगर प्रॉपरली सिस्टम से चल रही हो तो आप उस सीड फंडिंग वाले पहले मोड पर आ चुके हो, तो रिलेशन और सक्सेस वाले मोड पर। सीड फंडिंग इनिशियली फर्स्ट सक्सेस होता है आपका, सीड फंडिंग नॉट ए पेरेंट्स फंडिंग। आई नो कि सीड फंडिंग पेरेंट्स फंडिंग हो सकती है, घर वाले फंडिंग हो सकती है, वो एक ट्रस्ट वाला फैक्टर होता है। पर सीड फंडिंग जो इन्वेस्टर के थ्रू हो रहा है, एंजल इन्वेस्टर से, वो मेरे अकॉर्डिंग एक पहला थोड़ा सा सक्सेस आपकी जिंदगी को लेके, कि मैंने सोचा था, इसको समझ में आया, वो 150 स्टार्टअप में पैसा लगा रहा है इंडिया के, उनमें से मैं भी एक हूँ, मैं उन करोड़ों में से एक फिल्टर हो चुका हूँ, एक लेवल आपको अचीव हो गया। इट्स नॉट गारंटी ऑफ सक्सेस, हो सकता है सीड फंडिंग के बाद, सीरीज ए की फंडिंग के बाद ही बहुत सारे स्टार्टअप फेल हो जाते हैं, बट कुछ कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है कि जितना मैंने बनाया वो एक सक्सेस स्टेज की तरफ जा रहा है। ये ट्रू बात है शोभना मैम, आप भी एग्री करेंगे इस बात को लेके? तो बिल्कुल, इंडिया में सबसे ज्यादा इग्नोर कौन करते हैं? स्टार्टअप को सबसे ज्यादा इग्नोर होता है, हर दूसरा इंसान बोलता है कि मेरा स्टार्टअप है, मेरा एडटेक है, मेरा फिनटेक है, बट दे डोंट नो द डेफिनेशंस। नॉर्मल दुकानदार भी अपनी शॉप लेके बैठे, स्टार्टअप है, मेरा स्टार्टअप है, मैं कर रहा हूँ अपना काम। तो बहुत ज्यादा इग्नोर किया जाता है इंडिया में, बट डिटेल्स खुद को प्रूव करना होता है आपको। अच्छा, यूनिकॉर्न्स क्या होते हैं? कैन एनीवन टेल मी? Anyone tell me? Unicorns? खास बताओ यार, जल्दी और आगे चीजें करेंगी। आता है तो विद इन सेकंड बताओ, नहीं तो लिमिट मैं बताता हूँ फिर। यूनिकॉर्न्स बहुत सुन रहे हैं हम लोग, मैंने स्टार्टिंग में बात करी। सर स्टॉक मार्केट में जैसे जनरली कंपनी को रिलेट करेंगे तो ऐसा कंपनी जिसका कि 1 billion हो ना लिस्टेड में स्टॉक, उसको यूनिकॉर्न में कैटेगरी में डालते हैं। राइट विशाल, राइट। इसका वैल्यूएशन 1 billion हो, वैल्यूएशंस वर्चुअल वैल्यूएशंस होता है लेकिन लिस्टेड, हां मार्केट और लिस्टेड स्टॉक मार्केट में हो, मतलब विदाउट बीइंग लिस्टेड, वो जरूरी है। किसने बोला ये? आई एम वर्किंग इन एज एचआर मैनेजर इन कंपनी सर करंटली।
ओके, तो लिस्टेड नहीं होगी मार्केट में तो यूनिकॉर्न नहीं बनेगी? नहीं, विदाउट लिस्टिंग बोल रहा हूँ, अगर वो रीच भी नहीं करेगा तो भी सर, जैसे आप टेक कंपनी स्टार्टअप करती है ना, ड्रीम ऑफ टेक कंपनी, उसको भी ले सकते हैं यूनिकॉर्न में। अनअकैडमी लिस्टेड है अभी? अनअकैडमी लिस्टेड है। स्टॉक में लिस्टेड है? लिस्टेड आपको पता है लिस्टेड कब होती है? जब आईपीओ लॉन्च होता है, मार्केट पब्लिक जो आईपीओ जो रिलीज होती है उसमें, जैसे पहले एलआईसी की आईपीओ हुई थी, एलआईसी का आईपीओ दूसरी थी जब एफपीओ था, अभी जैसे पहले क्वेश्चन हो गया ना सर, एंड दिस आस्किंग के विशाल लिस्टेड कंपनी इट्स ट्रू एन एकेडमी नाउ यूनिकॉर्न वेदांतु इज नाउ यूनिकॉर्न, कहीं लिस्टेड नहीं लोग कभी मार्केट में, शेयर्स मार्केट में, एनएसई स्टॉक एक्सचेंज में, एक बार देखना इसको। जनरली तो जैसे इसकी वैल्यूएशन 1 बिलियन हो जाती है, उसको तो यूनिकॉर्न के कैटेगरी में रखते हैं, राइट? राइट डेफिनेशंस, इट्स एग्री कि यूनिकॉर्न्स आर द वैल्यूएशंस ऑफ द वर्चुअल वैल्यूएशंस। नाउ राइट नाउ हमने फिजिक्स वाला भी जो बनाया है, फिजिक्स वाला रिसेंट यूनिकॉर्न बना है इंडिया में, जिनकी वैल्यूएशन जैसे मैं 75,000 कैलकुलेट करो 1 बिलियन को 75 रुपए का डॉलर 75 रुपीज को, तो 7,500 से 8,000 करोड़ की जिनकी वैल्यूएशन है। वर्चुअल वैल्यूएशन ऐसे नहीं निकलती, वर्चुअल वैल्यूएशन निकलती है पूरे फाइनेंशियल प्लानिंग के साथ, पूरे फाइनेंशियल प्लानर्स होते हैं, पूरे ग्रुप्स बना हुआ है जो सर्च करता है कि इसका रेवेन्यू क्या था, कितना ग्रोथ थी, इसका बर्न रेट क्या था, बहुत सारी टर्म होती है, सीएसएस होता है, कस्टमर सीएससी होता है, कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट क्या है इसकी, बहुत सारे पैरामीटर के बाद डिस्कशन के बाद एक वैल्यूएशन निकलती है जो उसको लास्ट फंडिंग हुई है। लास्ट फंडिंग किसी को 150 करोड़ हुई है, किसी को 800 करोड़ हुई है, सर किस वैल्यूएशन को हुई है, कितना शेयर्स डाइल्यूट होगा, कितना इक्विटी डाइल्यूट हो रहा है, मतलब किसी का वैल्यूएशन 8,000 करोड़ है तो उसको अगर 100 करोड़ की फंडिंग होता परसेंटेज निकाल सकते हैं कितना परसेंट उसको डाइल्यूट किया है, इट्स अ वैल्यूएशन। गेटिंग माय पॉइंट? यूनिकॉर्न्स तो 1 बिलियन वाले यूनिकॉर्न्स होते अपने जिनकी वैल्यूएशन होती है। नाउ 2022 की हम बात करें इंडिया में, 22 में इंडिया में ऑलरेडी 17 से 18 यूनिकॉर्न्स, हर ऑर्गेनाइजेशन के अलग अलग वैल्यूएशन है, हर अलग अलग टाइप के लोग अलग अलग मीडिया ग्रुप्स अलग बताते हैं, बट एग्जैक्टली नंबर जो है 17 यूनिकॉर्न्स 22 में बन चुके हैं, रिसेंट 17 यूनिकॉर्न। फिजिक्स वाला 100 करोड़ करने के बाद फिजिक्स वाला यूनिकॉर्न बना था। 2018 की हम बात करें तो यूनिकॉर्न क्लब की हम बात करें तो ओनली 10 स्टार्टअप यूनिकॉर्न थे, ओनली 10 स्टार्टअप्स, बट 637 यूनिक स्टार्टअप फाउंडेड इन 2018, 637 यूनिक स्टार्टअप 2018 फाउंड हुए थे, और 11 बिलियन के आसपास, 11 बिलियन वाज इन्वेस्टेड इन 743 डील्स। लास्ट ईयर 743 डील्स हुई थी बट 11 बिलियन इन्वेस्टेड हुए थे। एक चीज और नोटिस करो, लास्ट लाइन देखोगे 2018 में यूनिकॉर्न्स की कंपनी में फंडिंग ज्यादा थी, 2019 की अगर मैं बात करूं तो ओनली 7 स्टार्टअप्स 18 में ज्यादा थे, बट यहाँ 7 हो गए स्टार्टअप्स यूनिकॉर्न, 2019 में कम हो गया, और 5 स्टार्टअप्स इनमें से थे B2B। यू नो द मीनिंग्स ऑफ B2B और B2C? B2B इज द बिजनेस टू बिजनेस, B2C इज द बिजनेस टू कस्टमर। आपकी ऑर्गेनाइजेशन किसी एक कंपनी के साथ करती है तो सर B2B, बट आपकी ऑर्गेनाइजेशन किसी स्टूडेंट के साथ डील करती है तो B2C। एम आई क्लियर? B2B और B2C बहुत वर्ड यूज होते हैं स्किल्स में, स्पेशली कि आपका स्टार्टअप, आपका बिजनेस B2B है या B2C है, ये दोनों को फोकस कर रहे हैं। 2020 की बात करूं मैं, 20 में हम लोग 11, जब पेंडेमिक आया था, कोविड शुरू हुआ था, उस साल भी हमारे 11 स्टार्टअप्स, इंडियन स्टार्टअप्स जो पहले से बहुत ज्यादा थे कंपेरेटिवली लास्ट प्रीवियस ईयर्स की, इंडियन स्टार्टअप यूनिकॉर्न बने थे, जिसमें अनअकैडमी का नाम आपको पता होगा, फर्स्ट क्राई आपको पता होगा, नायका वाली वुमेन का नाम पता होगा जो यूनिकॉर्न बनी है 20 में, पेंडेमिक में बनी है वो, रेजर पे बहुत बड़ा कंपनी बन चुका, फाइनेंशियल पार्टनर रेजर पे आपको प्रोवाइड कराता है मीडियम पेमेंट करने के लिए मोड, डेली हंटर, ये 11 स्टार्टअप यूनिकॉर्न बने थे लॉकडाउन के बाद। और 21 ने इंडिया को चेंज कर दिया था, 21 ड्यूरिंग कोविड वी रैपिंग 42 स्टार्टअप इन द लिस्ट ऑफ यूनिकॉर्न इन 12 मंथ्स, जहाँ 14 और 15 में मैं बात कर रहा था फ्लिपकार्ट है, अमेजन है, माइक्रोसॉफ्ट है, सॉरी
आई एम जस्ट ब्रेकिंग माइक्रोसॉफ्ट नहीं, इट्स फ्लिपकार्ट जो यूनिकॉर्न बनी थी 14-15 में, पेटीएम बना था 16-17 में, तो ये लोग एक एक दो दो यूनिकॉर्न बनते थे, बट 21 में यूनिकॉर्न्स नंबर आपका 42 हो गया, जो इंडिया की स्थिति में एक रिकॉर्ड था. Do you know the India कौन सी पोजिशन पे यूनिकॉर्न्स में अभी? Anyone tell me? वर्ल्ड में इंडिया की पोजिशन क्या है यूनिकॉर्न में? Anyone tell me कि वर्ल्ड में यूनिकॉर्न इंडिया में इंडिया की पोजिशन क्या है अभी? कैसी सर? अभी विशाल के और कोई रिप्लाई करेगा? सर मैं जैसे 17 कंपनी का नाम जानता हूँ, वो क्वेश्चन में गेट नहीं कर रहा सर. इंडिया में आप यूनिकॉर्न का पोजीशन पूछ रहे हैं सर? हाँ, इंडिया की वर्ल्ड में अभी कौन सी पोजीशन में ज्यादा यूनिकॉर्न्स अपने, मतलब कौन सा कंट्री टॉप पे है, इंडिया कौन से पोजीशन पे यूनिकॉर्न्स में, नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स में? इतनी देर में तो गूगल पे सर्च हो जाता है यार, बहुत टाइम. सर करना रहेगा तो कर लेंगे ना, दिमाग में जो आएगा वही बोलेंगे ना, रियलिटी में. बात नहीं कर रहा विशाल में. 20 पर्सनली 100 इंडियन इकोनॉमी एक मिनट. इंडिया वर्ल्ड में इंडिया थर्ड पोजीशन, फर्स्ट पे यूएसए है, 100 प्लस है, पे चाइना है, 220-230 के आसपास वेरिएशन से यूनिकॉर्न्स में, थर्ड पे इंडिया है. हमें प्राउड फील करना चाहिए, इंडियन आर द थर्ड पोजीशन वर्ल्ड वाइड इन यूनिकॉर्न्स. बहुत बड़ी इकोनॉमी हुई हमारी और इसी स्टेज पे हम थे आज के माहौल चले. अर्लियर हमारा टारगेट था 2025 में 100 यूनिकॉर्न्स होंगे, बट हम 104 से 106 के बीच वेरिएशन हमारे अब तक हो चुका है, 106 तक पहुंच चुके हैं ऑलरेडी यूनिकॉर्न्स में. तो नंबर्स वेरिएशन होता रहता है. 2022 के जो मैं 17 यूनिकॉर्न्स बता रहा था, उनके नाम 17 यूनिकॉर्न ऑलरेडी बन चुके हैं और टोटल फंडिंग अराउंड आई 83 बिलियन टिल डेट और वैल्यूशन हुई है 332 बिलियन की वैल्यूशन से कम्बाइंड ऑलमोस्ट. ये कुछ मीडिया उसके अलग होते हैं, वेरिएशन हो सकता है क्योंकि ये भी एक रिसर्च होती है. आई एम नॉट एग्जैक्ट फाइनेंशियल प्लानिंग, बट वेबसाइट से जहाँ डेटा दिया हुआ है, कुछ ऑथराइज वेबसाइट होती है, तो 332 बिलियन वैल्यूशन है और 83 बिलियन डॉलर फंडिंग आ चुकी है स्टार्टअप्स की. तो जो हमारा अर्लियर प्रोजेक्शन जो था 25 में हम इतने यूनिकॉर्न्स बनाएंगे, वो 22 में कंप्लीट हो गया. और सबसे अच्छी बात, एक चीज और इसमें ऐड करना चाहूंगा कि टॉप इंडिया के यूनिकॉर्न्स की मैं बात करूं तो टॉप 25 में जो वर्ल्ड वाइड है, अमेरिकन पर इंडिया का नाम है. टॉप 25 में अगर बात करूँ, टॉप 25 यूनिकॉर्न्स की अगर बात करूँ, चाइना से ऊपर उसके अंदर, बट टोटल में चाइना से आ गया. कुछ नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 22 के यूनिकॉर्न्स. आप इमेज देख पा रहे हो? एक बार देखो 17 में 15 में थोड़ा सा 21 में देखो कितने सारे यूनिकॉर्न दिख रहे हैं. विजिबल है? हाँ सर विजिबल है. तो एक चार्ट एकदम से बढ़ा है, मतलब देर पॉसिबिलिटी कि 1, 2, 3, 4, 2, 3 होते थे, बट यूनिकॉर्न्स में चेंज आया है, थिंकिंग प्रोसेस चेंज हुआ लोगों का. दे आर लिविंग इन 21st सेंचुरी, इट्स इन्फॉर्मेशन एज टाइम. अर्लियर वो मैकेनिक इंजीनियरिंग की बात होती थी, सिविल इंजीनियरिंग की बात होती थी, 20th सेंचुरी में हम लोग कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रिक उसकी बात आना शुरू हुआ था लेट 20th सेंचुरी, बट इट्स अ प्रॉपर इंटरनेट इंफॉर्मेशन इज टाइम. अर्बन क्राफ्ट, जोमेटो, स्विगी, इसकी एप्स है, एंड्रॉइड पैच, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बस स्टॉप सोल्यूशन आपके साथ ऐप है. इस टाइम बदल रहा है, कोई सी भी ब्रांच हो, कोई सी भी स्ट्रीम, जब टैक इनेबल नहीं हो तो कहीं ना कहीं आप अपडेटेड नहीं हो, आपको बाहर आना पड़ेगा मार्केट के से. हम चेंज नहीं करेंगे, अपडेटेड नहीं होंगे, टेक्नोलॉजी को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, आप मैं पहले ऐसा था, ऐसा हो जाएगा, नेवर टेल इट ट्रू यार, जो अपडेट रहेगा वो ही आगे बढ़ेगा. एक और अच्छी बात थी कि पहले यूनिकॉर्न्स में, जैसे मैं आपको चार्ट में दिखा चुका कि पहले यूनिकॉर्न्स बनने में ऑलमोस्ट 10 ईयर्स लगते थे एक यूनिकॉर्न बनने में, फिर टाइम 2015 के बाद 4 से 5 साल लगने पड़े. आज टाइम ऐसा गया कि कंपनी अगर आज में हो सकता है 23 के अंत में यूनिकॉर्न बन जाए, हो सकता है 23 के स्टार्टिंग में यूनिकॉर्न बन जाए. आपने कितनी जल्दी इस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करा, कितना आपका यूजर बेस है, कितना आपका सब्सक्राइबर है, क्या रेवेन्यू है, डिपेंड करता है. और 1.5 से 2 साल में भी यूनिकॉर्न्स बन सकती है कंपनी,
पहले टाइम लगता था 10 ईयर्स, इसके 5 ईयर्स नाउ 1 to 2 ईयर्स, इज इट पॉसिबल? पॉसिबल है ये. यूनिकॉर्न का जो कल्चर जो रहा है ना, आप अगर रेशियो देखोगे कहाँ से मैक्सिमम है, तो मेट्रो सिटी डेफिनेटली, मुंबई में बेंगलोर 28%, हमारा पूरा आईटी है, मुंबई 20%, दिल्ली 6%, गुड़गांव 8%, नोएडा 5%, चेन्नई 7%, 13%. तो आप चीजें देखोगे तो ये सच्चाई है, बट इसमें हाफ सच्चाई अगर इसके पीछे जाओगे, बहुत सारे अनअकैडमी स्टार्टेड फ्रॉम जापान ऑनवर्ड्स. आई पर्सनली नो द रोमन सैनिक वारो मंजाल टाइम तब साफ बैठते थे. स्टार्टेड फ्रॉम जयपुर ऑनवर्ड्स, नाउ वैल्यूशन है 45,000 करोड़ अनअकैडमी की वैल्यूशन से. वेदांतु की वैल्यूशन देखो, अनअकैडमी का बेस जयपुर है, कार देखो जयपुर से है जो यूनिकॉर्न है अभी. तो स्टार्टिंग बेस सबका अलग हो सकता है, बट ये वहाँ का सर्वे है, ऑफिस सेटल हो चुकी है, हर कोई चाहता है कि मेरे को रिसोर्स मिले. जयपुर में बैंगलोर जैसा रिसोर्स नहीं मिल सकता. जयपुर इज नाइस प्लेस, नाइस पॉसिबिलिटीज इज देयर, बट रिसोर्स जो गुड़गांव मिलेगा आपको तो जयपुर में कम मिलेगा. बैंगलोर जाओ, गुड़गांव से बेटर रिसोर्स मिलेगा, मुंबई में रिसोर्स अच्छा मिलेगा, देयर पॉसिबिलिटीज. तो ये वहाँ का सर्वे है. अटप का स्टार्ट पता नहीं कहाँ से होता है, सिटी अलग हो सकती है उसकी, इस सर्वे से लिंक नहीं है उसका. आप सेक्टर वाइज बात करोगे तो कौन से सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न जनरेट कर रहे हैं, द सीड एडटेक है, फिनटेक है, फिनटेक मैक्सिमम फिनटेक्स से 40% ऑफ द इंडियन यूनिकॉर्न्स. फिर आप एडटेक पे आओगे, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स, मीडिया वाले भी हैं, हेल्थ केयर में भी हैं, ट्रैवल टेक. आपको कुछ चाहिए होगा रिसर्च मैं भेज दूंगा, पहले आपको मिल जाएगी अवेलेबल. बट फिनटेक इज द बिगर नंबर in India for unicorns, most unicorns. जो मैंने आपको बताया था 103 से 105 variations है, अभी और updated हुए एक दो दिन में unicorns. 105 crores कर चुके हैं, क्योंकि earlier projection 25 था, पहला वाला जो हमारा projection था 25 में था कि 25 हम करेंगे. Challenges of Indus startup, क्या major challenges आते हैं? Serious competitions, बहुत बड़ा competition है. जितना आसान दिख रहा है ना यूनिकॉर्न बनना, फंडिंग लाना, इतना आसान नहीं है बाबू. हर कोई स्टार्टअप शुरू कर लेगा फिर तो. 130 करोड़ की जनता है हमारी, हर कोई अपना फंडिंग लेगा, हर कोई यूनिकॉर्न बन जाएगा. तो देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ कॉम्पिटिशन. आपको उस कॉम्पिटिशन में जाने से पहले मार्केट देखना पड़ेगा, रिसर्च देखनी पड़ेगी, सच में प्रॉब्लम है कि नहीं है. आई एम नॉट सेइंग कि यूनिक आइडिया लाओ. स्टार्टअप जितने भी स्टार्टअप्स बने हैं कोई यूनिक आइडिया नहीं लेके आया है. प्रीवियस ने इस स्टार्टअप पे काम किया, उसने जिस डोमेन में काम नहीं किया उसको स्पेस बढ़ाया, तो स्टार्टेड योरसेल्फ. आपको प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा. इंडिया की जनता भाई 130 करोड़ से ऊपर लोग हैं, लोग हैं, इतना बड़ा एरिया है, वहाँ प्रॉब्लम्स ढेर हो गए. सर, एनी बायोटेक स्टार्टअप्स आर देयर इन दिस यूनिकॉर्न? Missing out the aim. मेरे को चेक करके बताना पड़ेगा इस बारे में. सारे तो मुझे भी याद नहीं. एक लिया एक है फार्म इजी का चल रहा था फंडिंग का, उसका अभी यूनिकॉर्न बना ही नहीं होता. आई एम नॉट श्योर, बट मुझे क्लियरिटी नहीं ऐसे नाम एग्जैक्ट. मुझे एडटेक बहुत सारे हैं, फिनटेक पता है, बट बायोटेक भी क्लिक नहीं कर रहा. हो भी सकता है, नहीं हो सकता, आई एम नॉट क्लियर अबाउट इट. तो सेकंड जो मैं बात कर रहा था, फीरियस कॉम्पिटिशंस की हम बात कर रहे थे, तो अब ऐसा कुछ नहीं है कि ये स्टार्टअप पहले आ चुका तो हम लोग नया शुरू नहीं कर सकते. आप सोचो कि जब बायजूस काम कर रहा था मार्केट में, एजुकेशन वाले लोग हैं, एजुकेशन को बहुत अच्छे से देख पाते हैं नज़दीक से. जब बायजूस काम कर रहा था उसके बाद अनअकैडमी आया, यूनिकॉर्न बना. एग्री करता हूँ. अनअकैडमी था तो अनअकैडमी का वेदांत है, वो भी यूनिकॉर्न बना. तो लेटर साइज पे डिपेंड करता है कितनी क्राउड है, कितना बड़ा स्पेस है उसमें. आपको स्पेस आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और आपको एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को लेके, जिस प्रॉब्लम को लेके लोग काम नहीं कर रहे थे, बाकी स्टार्टअप काम नहीं कर रहे थे, उसको आगे बढ़ना पड़ेगा. इट्स अ बेसिक, बहुत सारे डेप्थ है, वो हाफ एन आवर सेशन में नहीं समझा सकते. इनका जो कैमरा है, इनका जो ये स्पीकर है ऑफ कीजिए. या प्लीज कैरी ऑन सर.
ये जो डर वाली बात आपको निकालने के लिए मैं बहुत सारे चैलेंजेस तो आपको नहीं बताऊंगा, मेरे बेसिक है नॉलेज और स्किल गैप एक खुद है ना कि आज दिमाग में आया स्टार्टअप शुरू कर देता है निपटा हो जाएगा ऐसा कोई इशू नहीं है, बट आपके पास प्रॉपर मार्केट रिसर्च होनी चाहिए कि आपके मार्केट में कंपटीटर कितने लोग हैं, किस तरह के लोग काम कर रहे हैं, उन्होंने इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन किस तरह देने का सोचा है, आपका कस्टमर बेस कौन सा है। आप सोचो कि 15 प्लेयर है 16 मैं भी बना लूंगा इशू नहीं मार्केट, ऐसा नहीं होता। प्रॉपर मार्केट रिसर्च होनी चाहिए कि मेरा क्राउड टारगेट नॉर्थ है, साउथ है, नॉर्थ ईस्ट है, हिंदी मीडियम वाला बच्चा है, इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा है, एडटेक की बात करूँ, फिनटेक में अगर मैं बात करूँ फिनटेक में मेरा गांव वाला कस्टमर है, शहर वाला है, मेट्रो सिटीज वाला है, लोन वाला प्लानिंग है, प्रॉपर क्लियरिटी ऑफ द गोल। आप सोचो कि मैं हर माल की दुकान बन के पूछ जाऊँ और देख लेंगे, ऐसा नहीं होता। तो नॉलेज और स्किल गैप जो बात करो उसको प्रॉपर स्किल होनी चाहिए, इनहाउस अगर आपके पास स्किल नहीं है आप सोचते टीम से काम करा के बना लेंगे, क्वाइट डिफिकल्ट मेरे को नहीं लगता, 0.11% भी मुझे पॉसिबिलिटी नहीं लगती। अब बना भी लिया स्टार्ट कर भी लिया तो फेलियर की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है। इनहाउस अपनी स्किल को पहचानो पहले कि मैं सेल्स में अच्छा हूँ, मेरे साथ जो बंदा काम कर रहा है टेक में अच्छा हो, तो एक सीईओ बन जाएगा, सीटीओ बन जाएगा, समटाइम्स इट डजंट रिक्वायर सीटीओ, टेक्निकल ऑफिसर की जरूरत ही नहीं है क्योंकि सीटीओ का रिक्वायरमेंट नहीं, तो क्यों लेंगे सीटीओ को, सीईओ और उससे काम होता है, क्योंकि हम इनहाउस अगर नहीं बना रहे कुछ सॉफ्टवेयर सर्विस इंडस्ट्री को दे रहे तो हम हायर भी कर सकते हैं। तो ये स्किल के साथ सेट करना पड़ेगा, डे फर्स्ट नहीं होता कि हर कंपनी में सीईओ होता है, सीटीओ होता है, सीबीओ होता है, चीफ बिजनेस ऑफिसर, चीफ टेक्निकल ऑफिसर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। सीईओ कॉमन हो सकता है, कोफाउंडर सीईओ एक बेसिक पोजीशन हो सकता है, सेकंड की आपको जरूरत ही नहीं पड़े, थर्ड पोजीशन की आपको जरूरत ही नहीं पड़े, बाहर एजेंसी हायर करो। आइडेंटिफाई स्किल्स, फाइनेंस मैनेजमेंट मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट, 5 लाख रुपए थे सोशली ऑफिस ले ले, ये बहुत कंट्रोल के साथ बहुत इफेक्टिवली कॉस्ट इफेक्टिवली आपको प्लान करना पड़ता है, आपको बजटिंग करनी पड़ती है कि नेक्स्ट 3 मंथ्स का मेरे पास बजट है, नेक्स्ट 6 मंथ्स की ये टारगेट है, यहाँ ये चैलेंजेस है, मैं इतना खर्च कर लूंगा जितना कर पाऊंगा। ये कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट होती है सीएसी, वो आपके बैंक फिनटेक में हो सकती है, वो एडटेक में हो सकती है, कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट क्या आ रही है, बर्न रेट कितना हो रहा है मेरा, मैं एम्प्लॉय हायर कर सकता नहीं कर सकता, मैं हम 2 ही लोग काम करेंगे शुरू के 6 मंथ्स, इट्स अ फाइनेंशियल प्लानिंग प्रॉब्लम। फेलियर टू प्लान 100%, अगर आप 3 स्टेप फॉलो नहीं कर रहे तो बहुत पॉसिबिलिटीज होती है, हजारों स्टार्टअप ओपन होते हैं पता ही नहीं चलता कहाँ चले जाते हैं नेक्स्ट 2-3 मंथ्स में, रजिस्टर्ड भी होती है कंपनी, इतने वही हैं जो प्रॉपर सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन, स्टार्टअप के साथ सबसे बड़ा चैलेंज जो आता है ना, दे आर नॉट ऑन ग्राउंड, कोई बैंगलोर बैठ के स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, कोई गुड़गांव बैठ के स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, दे डोंट नो द ग्राउंड रियलिटी। वो जो मैं मार्केट रिसर्च की बात कर रहा हूँ ना, आप बैठ के हिसार में बस स्टार्टअप किया हो जाएगा, दिल्ली ऐसा सोच रहा है, मुंबई ऐसा सोच रहा है, हम कर लेंगे, इट्स नॉट ए ग्राउंड रियलिटी। अगर आपके पास ग्राउंड रियलिटी नहीं है, आपके पास प्रॉपर मार्केट की रिसर्च नहीं है, आपके पास कस्टमर एक्विजिशन जिसकी बात करूँ, जो आपका कस्टमर है उसको लेके नॉलेज नहीं है, उसकी मेंटेलिटी क्या है, प्रॉपर सर्वे होता है यार, हर चीज़ कोस्ट इफेक्टिव नहीं होती है, आपके पास प्रॉपर प्लान होना चाहिए कि मेरी, अदरवाइज फेल होगा, 100% फेल होगा। आज आप स्टार्टअप का बेसिक कंसेप्ट होगा स्केल करना, और स्किल का हो सकता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचो। आप सोचिए कि ट्रेडिशनल बिजनेस स्टार्टअप में डिफरेंस ये था कि वो स्केल करना चाहते हैं, ट्रेडिशनल बिजनेस वाला सोचता है कि मेरा जो प्रॉफिट और लॉस इतना लगा इतना आ जाए कि प्रॉफिट हो गया मेरा खत्म, वो हिसाब होता है प्रॉफिट और लॉस के। स्टार्टअप में पूरा वैल्यूएशन चलता है, लोग आपके ऊपर इन्वेस्ट करें, क्यों इन्वेस्ट करेंगे जब तक आपको अपना आइडिया क्लियर नहीं है, आपको चैलेंजेस नहीं पता कि ये चैलेंज है मैं इसको ऐसे बीट करूंगा, आप ही ने चैलेंज बताया और इसका बीट करने का सोल्यूशन भी आपके पास होना चाहिए कि ऐसे ऐसे स्टेप पे इस रिसोर्स आने के बाद इतना पैसा आने के बाद इसको यहाँ खर्च करूंगा, जितने इन्वेस्टर पैसा देगा अदरवाइज क्यों देगा आपको। प्रॉपर मेंटोरिंग होनी चाहिए आपके पास, मेंटोर 100% आपके पास, अगर अच्छा मेंटोर नहीं है देर चैलेंजेस, मेंटोर आपका फाइनेंस वाला भी हो सकता है, आपका इन्वेस्टर भी हो सकता है, और आपके सब जो एक्सपीरियंस लोग 10-15 साल से काम कर रहे हैं जिनको आप मानते हो कि इनके पास डेप्थ है उस नॉलेज की, आई एम नॉट सेइंग कि वो स्टार्टअप सक्सेस किया उसने नहीं किया, बट देर नो द प्रैक्टिकल नॉलेज किया, एडटेक का बंदा है तो वो कोई वाइस चांसलर हो सकता है, कोई ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट का सीनियर पर्सन हो सकता है, कोई डीन हो सकता है, ग्राउंड रियलिटी पता है कि 25 साल से स्टूडेंट्स का डीलिंग कैसे होती है, वो उसने केयर नहीं किया डजेंट मैटर, बट वो मेंटोर कर सकता है फोन पे पर कि ये रियलिटी है जिसको उस डेटा का मैं अपने आप पर अप्लाई कर सकते हो, उसने 25 साल का एक्सपीरियंस लिया है, आपके पास वो एक्सपीरियंस नहीं है, यू कैन स्टार्ट विद दैट एक्सपीरियंस कि आप मेरे मेंटर बनो, इंडस्ट्रियल मेंटर हो सकते हैं टेक वाले जो इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं कि टेक्नोलॉजी में ये चैलेंज आ सकते हैं, ये इस तरह आप हायर करोगे AWS सिस्टम तो ये बेनिफिट होगा, डायरेक्टली सर्विस को ज़्यादा बेटर इनहाउस बना लो ज़्यादा बेटर, तो मेंटर की जरूरत पड़ेगी आपको। मेकिंग द राइट हायर्स, ये सबसे बड़ा चैलेंज है, इनिशियल वे पे हम लोग स्टार्टअप में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये बंदा एक ही काम करेगा,
हायरिंग किस तरह होनी चाहिए कि जो बंदा आप हायर कर रहे हो टॉप टीम में, टॉप फाइव टीम में आपके पास, उसको अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए, उसको पता होना चाहिए, उसको बहुत कुछ मिलेगा स्टार्टअप सक्सेस होता है। तो थोड़ा मल्टी डायमेंशन होना चाहिए, वो डिजाइन भी बना ले आपका, कैनोपी बना ले, स्टैंड भी बना ले आपका, सेमिनार भी ले ले, सेशन भी ले ले, वो सेल्स टीम के साथ भी डील कर ले, कस्टमर एक्विजिशन में काम कर ले, मल्टीपल टास्क। जितना मल्टीपल टास्क वाला बंदा रखोगे, बंदी रखोगे टीम में, देयर मोर चांसेस ऑफ सक्सेस ऑफ योर टीम। आप सोचो कि डे फर्स्ट डिजाइन अलग रख लूँ मैं, फाइनेंस का अलग रख लूँ, अकाउंट्स अलग हो, इट्स ओके, अकाउंट्स एक सेपरेट पार्ट है, बट आपने 25 लोगों की टीम रख ली। बूस्टिंग देखो यार, सी द यू द लिमिटेशन ऑफ फंड। तो मल्टी डायमेंशन बंदा, चार से पांच टाइप का बंदा रखोगे तो पोस्टिंग में जो 25 लोग काम करें वो 5 लोग करना पड़ेगा, अगर आप बात चाहते हो तो थोड़ा सक्सेस की पॉसिबिलिटीज बढ़े। तो इन इफेक्टिव मार्केटिंग कैंपेन, ऑब्वियसली पैसा आ रहा है कुछ आ रहा है, इफेक्टिव मार्केटिंग कैंपेन आपको बनाना ही पड़ेगा। डिजिटल मार्केटिंग से मेरे पास क्या कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट आ रही है, ऑफलाइन मार्केटिंग से मेरी क्या पोस्टिंग आ रही है, मैं होर्डिंग्स लगा रहा हूँ बाहर, मैं सेशंस कर रहा हूँ, एजुकेशन की बात करूँ कस्टमर को, बैंकिंग और फिनटेक की मैं बात करूँ फिनटेक वाले को, कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट कैसे से, ट्रैवलिंग कॉस्ट क्या आ रही है, कितनी लोगों की मार्केटिंग टीम लग रही है, आपको प्लान करना पड़ेगा प्रॉपर्ली। अपॉर्चुनिटीज, ये तो चैलेंजेस की बात हो गई, अपॉर्चुनिटीज, इंडिया से लार्ज पॉपुलेशन, मैं इसको इस पर डिस्कस कर चुका कि इंडिया कंट्री की आपकी पॉपुलेशन आपको पता है कि हम वर्ल्ड में कहाँ स्पेंड करते हैं, मुझे बताने की जरूरत है, सब समझदार लोग हैं यहाँ पे, और यहाँ इतनी ज़्यादा स्टार्टअप्स के बेसिकली क्या है, एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन ही तो है, एक प्रॉब्लम हमारे हाथ में, उसका हमने सोल्यूशन दे दिया, सोल्यूशन इफेक्टिवली है, मार्केट रिसर्च करके रिक्वायरमेंट है, इतने कस्टमर को जरूरत है, मिनिमम 2 करोड़ 4 लोगों की डेफिनेट रिक्वायरमेंट है, जब स्टार्टअप चल रहे हैं रिक्वायरमेंट नहीं तो वो सक्सेस होगा आगे, क्यों रेवेन्यू कैसे आएगा उसके पास। तो लार्ज प्रोफेशन में अपॉर्चुनिटीज बहुत है, किसी भी एक आइडिया पे आपको 6 महीने रिसर्च किया है, 3 महीने रिसर्च किया है, मार्केट रिसर्च किया है, और आपको लग रहा है इफेक्टिवली तो घुस जाओ यार, डू स्टार्ट, बट प्रॉपर जो 5 स्टेप्स मैंने प्लानिंग बताई, आपके फाइनेंस सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है इसमें, तो प्लानिंग होनी चाहिए। फेल क्यों होता है, पैसा नहीं तो फेल होगा यार, 100% फेल होगा। इन्वेस्टर भी तभी आएगा जब आपके आइडिया में दम लगेगा। आपको विजन क्लियर होनी चाहिए कि मेरा नेक्स्ट 1 ईयर तक का विजन ये वाला है, ये क्लियरिटी होनी चाहिए, अगर नहीं है देयर आर लॉट ऑफ चैलेंजेस आर देयर। चेंज ऑफ माइंड सेट ऑफ वर्किंग क्लास 100%, जब मैं आपको बात कर रहा हूँ ये वाला वर्किंग क्लास का ये माइंड सेट चेंज हुआ है, चीजें चेंज हुई है, एग्री करते हो आप इससे उसको लेके? पहले लोग अर्बन लाइफ की बात नहीं करते थे, जोमेटो की बात नहीं करते, स्विगी की बात नहीं करते थे, बट नाउ टाइम चेंज यार, कम्प्लीटली चेंज, इट्स अ 21st century, इन्फॉर्मेशन इस टाइम चल रहा है, इंटरनेट टाइम चल रहा है। थर्ड पॉइंट इज द ह्यूज इन्वेस्टमेंट ऑफ स्टार्टअप्स 100%, मैंने कहा 83 बिलियन का इन्वेस्टमेंट है, वैल्यूएशन जो मैंने लास्ट बताया 332 वैल्यूएशन है, देयर लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट्स इन इंडिया इज रेजिंग, बट डिपेंड्स हाउ यू आइडिया प्रेजेंट, हाउ यू परफॉर्म इट, इट्स अ बिग अपॉर्चुनिटीज इन इंडिया, बहुत इन्वेस्टर्स है, बहुत एंजल इन्वेस्टर्स है, बहुत वीसी वेंडर्स है, बट आपका आइडिया में दम होना चाहिए, अल्टीमेटली वही है। गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स बहुत सारे इंस्टीट्यूट ने लिए हैं, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, 103 इन्हें स्टार्टअप कितनी वैल्यूएशन आई थी। इन्वेस्टमेंट टाइप्स क्या होते हैं, फास्टली करते हैं इसको फिनिश। एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं, इनिशियली आपके फैमिली होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, सीड फंडर्स जो होते हैं, जैसे कुणाल शर्मा मैंने बताया, वो एंजल इन्वेस्टर्स होते हैं, इनका रिस्क फैक्टर सबसे ज्यादा होता है और सबसे ज्यादा इक्विटी भी ये लोग लेते हैं एंजल इन्वेस्टर, क्योंकि उसको आपका इनिशियल स्टेज में सीड फंडिंग कर रहा है वो जनरली स्टार्टअप ठीक है सब कुछ, $1 million की हम बात करते हैं, 7.5 करोड़ रुपए, अगर 75 रुपए का 75 रुपीज का डॉलर है तो उनके पास बेसिक फंडिंग होती है आपकी $1 million, अगर नहीं होती तो समटाइम्स के में होती है तो 2-3 करोड़ आपको मिल जाता है, अगर वो कॉर्पोरेट सीड फंडिंग है, फैमिली फ्रेंड्स में होता है तो आपको 1 करोड़ मिल जाता है, जैसे एंजल इन्वेस्टर वो इक्विटी सबसे ज्यादा लेता है, सबसे ज्यादा रिस्पेक्ट है उसका। कुछ एंजल इन्वेस्टर मैंने बताया था, कुणाल शर्मा को आप जानते हो, गौरव मंजाला ने अकेडमी वाले जो सब यूनिकॉर्न बन गया, एंजल इन्वेस्टर बन चुके, पैसा इनके पास, सबको पता है कि 1500 स्टार्टअप में पैसा लगाएंगे तो उनमें से 4 यूनिकॉर्न बनेंगे, 5 इस तरह का रेवेन्यू जनरेट करेंगे, जिससे पॉसिबिलिटीज। तो गौरव मंजाला को आप जानते होंगे, कुणाल शर्मा को आप जानते होंगे, रेड कम ने बात की, shaadi.com वाले, ये शार्क टैंक में बहुत आप लोगों को देखा होगा, शार्क टैंक में जितने भी आते थे सारे एंजल इन्वेस्टर्स थे, जानते हो शार्क टैंक सोनी टीवी पे आया था, स्टार्टअप का माहौल बनना शुरू हुआ था, देखा होगा शार्क टैंक आप लोगों ने,
चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, यस और नो। तो वही एंजल इन्वेस्टर थे, वही आईटेस्ट थे, वही पिच डेक होता है, प्रेजेंटेशन पिच डेक जिससे हम बात करते हैं इनिशियल इन्वेस्टर को, बिफोर गोइंग फैमिली फ्रेंड्स के बाद तो हमने ले लिया, बट एंजल इन्वेस्टर में प्रॉपर प्लानिंग होती है आपकी, पूरा पीपीटी होता है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ हम ये करने वाले, वन ईयर में करने वाले, आज हमारे पास ये कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट आ रही है, हमारा बन रेट है, इतने लोग काम कर रहे हैं, शेयर्स इनको इतने लोग शेयर दे सकते हैं, ईसॉप्स दे सकते हैं, एम्प्लॉय शेयर स्टॉक ऑप्शन होता है, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन होता है, ईसॉप्स बहुत चल रहा है उसका स्टार्टअप में, अच्छे एम्प्लॉय को रोकने का तरीका ईसॉप्स दे दो उसको, वेस्टिंग टाइम होता है 4 साल का 3 साल का, डिपेंड्स ऑन स्टार्टअप्स, ये 4 साल बाद आपको 0.4% शेयर्स मिलेंगे कंपनी की, मतलब 40 करोड़ के वैल्यूशन हो जाएगा, कंपनी अगर यूनिकॉर्न बन जाती है 10 करोड़ की हो जाती है तो आपका शेयर्स का वैल्यू जाएगा, हाई सैलरी अभी नहीं दे सकते हम लोग, ईसॉप्स दे सकते हैं आपको। एंजल इन्वेस्टर एक खुद हो सकता है, इंडिविजुअल प्लेटफॉर्म्स हो सकता है जहाँ 5-6 हज़ार इन्वेस्टर एक साथ जुड़ते हैं, आहा वेंचर जैसे एक है, इनके फाउंडर मेरे से कनेक्टेड है, आहा वेंचर वाले, ये लोग 6 हज़ार लोगों का नेटवर्क है और ऑलरेडी कम से कम 4-5 हज़ार करोड़ लोग इन्वेस्ट कर चुके हैं लोग। आई थिंक देयर इज पीपीटी किस पे हो रही है, मिस नेहा सीएससी आप अपना कैमरा ऑफ कीजिए, पीपीटी किस पे हो रही है आप लोगों को, मिस नेहा सीएससी कैमरा ऑफ कीजिए, that's the second I think PPT थिंक पीपीटी डिस्प्ले नहीं हो रही है, आई थिंक हम लोगों को पीपीटी डिस्प्ले, हो जाएगी पीपीटी डिस्प्ले, विल कंटिन्यू। तो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट की जो इसकी बात कर रहा था, फंडिंग की बात कर रहे थे, एंजल इन्वेस्टर हो चुके हमारे, सेकंड हमारे पास होता है एंजल इन्वेस्टर में, नाम बताए बहुत लोगों के आपको, जो कमाल शाह ये शादी डॉट कॉम इनिशियल फंडिंग होती है, रिस्क फैक्टर इनका सबसे ज़्यादा होता है, रिस्क फैक्टर के साथ साथ इनका इक्विटी भी बहुत ज़्यादा होता है। सेकंड जो इन्वेस्टर आता है वीसी आता है, वर्चुअल कैपिटलिस्ट वीसी वाले होते हैं, ये इक्विटी कम लेते हैं बट इनका रिस्क फैक्टर कम होता है क्योंकि एंजल इन्वेस्टर लगा चुका पैसा, एंजल इन्वेस्टर का पैसा आ चुका है, वो लगा चुका, तो उसको देख के देखते हैं किस एंजल इन्वेस्टर ने पैसा लगाया, किसने क्या किया है, किस एंजल इन्वेस्टर ने पैसा लगाया, आपको विजिबल है पीपीटी? यस यस इट्स विजिबल, हम लोग यहाँ पे थे यूनिकॉर्न प्लस से पूरा हमारा, वेंचर कैपिटलिस्ट की मैं बात कर रहा था, तो ये हायर पैसा लगाते हैं, अच्छा अमाउंट लगाते हैं, इनकी फंडिंग होती है सीरीज ए, आप लोगों ने सुना सीरीज ए होता है, सीरीज बी होता है, सीरीज सी होता है, सीरीज डी होता है, वैल्यूएशन इनकी बहुत ज्यादा होती है, 200 करोड़ 300 करोड़ रुपए भी वैल्यूएशन देते हैं सीरीज ए में, सीरीज में आपका सीट फंडिंग राउंड पर डिपेंड करता है, और ये लोग आईपीओ आने के बाद एग्जिट कर जाते हैं, इक्विटी लेके अपना शेयर्स लेके निकल जाते हैं, आपका आईपीओ हो जाता है या एक्वायर हो जाता है, कोई कंपनी दूसरा आपको एक्वायर कर लेती है तो निकल जाते हैं। एंजल इन्वेस्टर से कम इक्विटी होती है बट बड़ा फंड आता है, आपका एंजल इन्वेस्टर कौन सा उस पर डिपेंड करता है सारा, तो वर्चुअल कैपिटलिस्ट होते हैं वीसी, अदर फंडिंग ऑप्शन हो सकते हैं माइक्रो वीसीज होते हैं, उनका साइज होता है 60 मिलियन to 70 मिलियन डॉलर, $1 मिलियन 7-7 करोड़ रुपये मल्टीप्लाई कर लेना। कॉर्पोरेट वीसीज होते हैं रिलायंस लाइन जैसे जो बड़े वेंचर्स हैं, इनके कॉर्पोरेट वीसीज बनते हैं, ये लोग फंड करते हैं। एक डेब फंड होता है जो आपने शार्क टैंक में बार बार सुना होगा, लोन प्रोसेस होता है, वो बिना इंटरेस्ट के लोन देते हैं एनबीएफसी काफी सारे, एंजल हो गया, वीसी हो गया, माइक्रो वीसी हो गया, कॉर्पोरेट वेंचर्स हो गया, वेंचर डेप्थ हो गया, बेसिकली यही फंडर्स होते हैं, अलग अलग स्टेज पर अलग अलग मिल सकता है आपको, आपका स्टार्टअप किस लेवल पर डिपेंड करता है, बट वीसी आने के बाद बहुत कुछ पैसा आ चुका होता है आपको। एक्टिव वीसी फंड्स देखो इंडिया में,
ये तो कुछ नाम डाले हुए मैंने, ओमनिनोर, नेक्सस, सिक्योर कैपिटल, सिक्योर टाटा की मैं अगर बात करूँ, ये इन्वेस्ट अगर किसी स्टार्टअप के साथ एसोसिएट हो गए तो फिर सब कुछ जीत लिया आपने, सब कुछ मिल चुका है आपको, इनकी सपोर्ट के आसपास होती है। हमने पहले स्टेट वाइज बात की थी स्टार्टअप में कहाँ क्या हो सकता है, सिटी वाइज भी आप देखोगे तो विजिबल है आप लोगों को कौन सी सिटी से कहाँ कहाँ स्टार्टअप से फंडिंग मिली है, द सीट मुंबई है, जयपुर है, कितने स्टार्टअप से उनका पूरा दिया हुआ है। गवर्नमेंट इनिशिएटिव की बात करूं इंडिया में कौन कौन से स्टार्टअप्स के इनिशिएटिव चल रहे हैं, मेक इन इंडिया, डिटेल्स बताने की जरूरत नहीं बट आप फास्टली देख लो क्योंकि ये सब चीजें आपके पास है बट आपको आइडिया होना चाहिए, स्क्रीनशॉट भी ले सकता हूं। मेक इन इंडिया बहुत जल्दी चल रहा है, मोदी जी के आने पर शायद मेक इन इंडिया पर बहुत फोकस किया गया था, स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया, डिजिटल इंडिया, बहुत सारे ऐसे पूरा गवर्नमेंट का आपका सारा काम, आत्मनिर्भर भारत की अगर बात करूँ मुद्रा योजना की मैं बात करूं, एक ई बिज पोर्टल है आपको अगर देखना चाहो तो सारे आपको जो भी रेगुलेटरी परमिशन चाहिए ना ये सब कुछ करके देता है, आप स्टार्टअप शुरू करना चाहते हो ई बिज पोर्टल आपको सब कुछ सपोर्ट देता है। सेतु है जिसमें 1,000 करोड़ का बजट है, पता ही नहीं होता हमें क्या ऑप्शन है, मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, बार बार रिवाइज कर रहा हूँ, स्टैंडअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, कितने सारे इनिशिएटिव हो गए गवर्नमेंट के, 800 इनिशिएटिव है, देखना पड़ता हमें पड़ेगा ना। वो फंडिंग ऑफ इंडियन स्टार्टअप्स ये मैं जैन का बता रहा हूँ, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, जब जैन 22 में 5 यूनिकॉर्न बने थे ओनली, 17 ऑलरेडी हो चुके हैं हमारे 22 में, जनवरी के नाम देख सकते हो आप यूनिकॉर्न, स्विगी भी 22 में बना है, आपको आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दो इसी साल फंडिंग राउंड शॉट स्विगी बन चुका था, सॉरी फंडिंग राउंड स्विगी का ये हुआ था। Are you the next entrepreneur? चैट बॉक्स में बताओ फटाफट से जल्दी से कौन कौन बनना चाह रहा है। दो क्वेश्चन के आंसर देख लें, व्हाट डू यू वांट इन लाइफ एंड कैन हेल्प यू। बाकी मैथ सबने पढ़ी है, अपने सेट्स पढ़ा है, सेट्स थ्योरी पढ़ी है तो आपको समझ में आ रहा है इंटरेस्ट, पैशन, पर्पज, स्किल्स एंड इम्पैक्ट कैसे इंटरलिंक हो रहे हैं, थोड़ा बहुत मैथ सबको पता होगा, मैं नहीं समझूंगा ये वाला पार्ट बट ये सारे चीजें मैटर करती है, थोड़ी बहुत ही मैथ्स आती है, बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैंने बात करी, बहुत नॉर्मल मैंने आपको समझाया, बहुत सारी चीजें मैं कंप्लीट नहीं कर सकता, फिर भी और कोई सेशन रखेंगे, कुछ और प्लान हम करेंगे तो डिस्कस कर सकते हैं, बट द बेसिक थिंग इज दैट एक्सटर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, मैं डायरेक्टर ग्रोथ एंड मार्केटिंग हूँ, बट देयर लॉट ऑफ फैक्ट्स, मेरी एंटरप्रेन्योर जर्नी में आई एम एसोसिएटेड विद वरिष्ठ कैपिटल आल्सो एज ए को-फाउंडर ऑफ सीएनसी सॉल्यूशंस, तो प्रैप बहुत तक काम के टेस्ट पर मैं गेट इंडस्ट्री में मैंने बहुत काम किया, टीक्यू के एक प्रोजेक्ट था 350 सीआरएस का, उसके लिए मैंने काम किया पैन इंडिया, तो देयर लॉट ऑफ ऑप्शंस अपॉर्चुनिटीज में मैंने काम किया। एडटेक एजुकेशन मेरा सेक्टर रहा हमेशा, आफ्टर माय फर्स्ट जर्नी, फर्स्ट जॉब मैं एरिक्सन इंडिया ग्रुप था, उसके बाद से मेरा सारा एंटरप्रेन्योर जर्नी रहा, प्रिपरेटरी मॉडल में बहुत मजा आता था मुझे बच्चों के साथ डीलिंग करना, इंटरेक्टिंग 35,000 to 40,000 स्टूडेंट्स, सुमित दत्ता के नाम से आपको लिंक्डइन पे मेरी प्रोफाइल मिलेगी, सब कुछ आप कभी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, स्वप्ना मैम मुझसे कनेक्टेड है इनको बता सकते हैं, मैम से जब डिस्कशन हुआ तो काफी अच्छा लगा, बात करते हुए कि बच्चों के लिए क्वेश्चन करना था, फ्यूचर में हम लोग और सेशन प्लान कर सकते हैं, आप अपने क्वेश्चन से पूछ सकते हैं और मुझे मेल भी कर सकते हैं, अगर आज भी नहीं पूछ पाए तो मैम से डिटेल लेके मैम को दे दीजिए, फर्दर हम लोग उसको डिस्कस कर लेंगे, कोई क्वेश्चंस होंगे कुछ और ट्रेनिंग को लेकर प्लान करेंगे, क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है, माय नंबर इज देयर, मैं लिंक्डइन आईडी अगर चैट बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग लिंक्डइन पर सर्च कर सकते हैं सुमित गुप्ता के नाम से ईमेल आईडी से। थैंक यू सो मच, थैंक यू सर, इट्स रियली अ यू नो वंडरफुल सेशन, इवन आई एम हियर अ मीडिएटर, हूएवर वांट योर कांटेक्ट डिटेल्स आई कैन डेफिनेटली शेयर, and it's really a wonderful session, I myself learned a lot on this particular session, very good, and I hope that all the students have learned a lot and we are looking forward for much more sessions.
Now I can, you know, request and invite everybody to rise from your seats for a national anthem. To rise from your seats for national anthem. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्तर विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उज्जय जय हित गंगा तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष पावे नाम हे तव जय दाता जय गण मंत्र जय नायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे थैंक यू सुमित जी and let's so have you know we can plan some other wonderful you know sessions also LinkedIn pe sabko request karunga sir add hoiye hum log saath mein kuch banate hain ki ecosystem we can send from here hum yahan se bhej sakte hain okay chat pe dal dunga baki otherwise wo aapke through bhi LinkedIn pe connect ho jayenge aapke se mera LinkedIn connect hai okay हम उनको लिंक भेज सकते हैं इफ यू वांट यू कैन पेस्ट इट हियर नॉट अ प्रॉब्लम मैं लिंक्डइन प्रोफाइल लिंक मैसेज आप लोग अगर ऐड होना चाहे तो बाय चॉइस इट्स नॉट मैंडेटरी और इसी में एनी डाउट्स यू कैन मैसेज मी डायरेक्टली पिंग मी डायरेक्टली मेरा नंबर है मैसेज है और यू कनेक्ट फॉर फर्दर फॉर यूनिवर्सिटी वेल यूनिवर्सिटी के लिए कुछ बिल के साथ कर सकें मेरी टीम में काफ़ी सारे हम लोग जैसे IIMs वाले हैं तो सिखा के मेरे पार्टनर साथ में रहे हैं कुछ CEO है कुछ फाउंडर्स है तो यूनिवर्सिटी के लिए विन विन जो हो सकता है वी मेक फर्दर प्लान्स फॉर यूनिवर्सिटी Thank you, sir. We definitely share this LinkedIn through our management side also, like being a mediator. Don't worry at all. And thanks for the session. Okay. Thank you. Now everybody can leave. And thanks, Sumit, sir.